जंगल की सबसे खतरनाक आवाजें जो आपकी जान भी ले सकती है, जो सुनाई दे तो तुरंत भाग जाना। नंबर 2, अगर आप अमेज़न या फिर किसी भी जंगल में घूमने गए हो और आपको कोई तालाब दिखाई दे और ये आवाज सुनाई दे तो तुरंत वहाँ से भाग जाना। दरअसल ये एक मेंढक की आवाज थी जिसका नाम पॉइजन डार्ट फ्रॉग है, जिसे देखकर आप छूने की गलती जरूर करोगे, लेकिन ये आपकी आखिरी गलती होगी क्योंकि ये दुनिया का सबसे जहरीला मेंढक है जो कि एक ही बार में अपने जहर से 10 इंसानों को मौत के घाट उतार सकता है। नंबर 1, अगर आप किसी घने जंगल में पिकनिक के लिए गए हो और नेचर का आनंद ले रहे हो और तभी आपको ये आवाज सुनाई दे। अबे साले सॉरी तो अपने आप को जितना दूर हो सकता है इतना दूर इस आवाज से ले जाओ, नहीं तो ये आवाज आप आखिरी बार सुनोगे, क्योंकि ये एक ग्रीन एनाकोंडा की आवाज थी जो कि छोटे तालाबों में अपने शरीर को छिपाकर बैठे होते हैं और मौका पाते ही